नमस्कार प्रणाम। आप लोग के बीच हम आए हैं हनीटस सिरप को लेकर, जो डाबर कंपनी का बना हुआ है, जो कफ रिलेटेड काम करता है और सर्दी खांसी में भी इसका यूज किया जाता है। आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इसमें हनी मिलाया गया है, तुलसी मिलाया गया है, मुलेठी, शुंठी, बाना फासा जैसी हनीटस सिरप में उपयोग किया गया है। हनीटस सिरप में एक फक्की है, उसको गर्म पानी में मिलाकर पीना है। हनीटस सिरप का डोज बच्चे में 2.5 से 3 ml, 5 ml, 7 ml और एडल्ट में 10 ml सुबह शाम दोपहर 3 टाइम पी सकते हैं। हनीटस सिरप है। अगर आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कमेंट करना। थैंक यू।